देखो, आप जिन पटाखों को दिवाली पर फोड़ते हैं, आखिर उन्हें फैक्ट्रियों में कैसे बनाया जाता है? चलिए जानते हैं। दोस्तों, पटाखे बनाने के लिए सबसे पहले कागज के पतले पतले रोल तैयार किए जाते हैं। उसके बाद इन पतले कागज के रोल्स को लाल रंग में डुबोया जाता है ताकि उन्हें पारंपरिक पटाखों का रंग और पहचान मिल सके। फिर रंग सूखने के बाद इन कागज के रोल्स को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया जाता है। अब इन छोटे छोटे टुकड़ों को एक साथ इकट्ठा करके उनका बंडल तैयार किया जाता है। फिर इन पटाखों के पीछे के हिस्से को मिट्टी से ढककर सील कर दिया जाता है, जिसके बाद इन पटाखों के अंदर बारूद भरा जाता है और आखिर में एक एक करके इन सभी पटाखों में बत्ती लगाई जाती है।